गुड मॉर्निंग डियर फ्रेंड्स, लास्टली आई टोल्ड यू अबाउट द फॉर्म्स एंड आई टोल्ड यू अबाउट द फॉर्म्स दैट फॉर्म्स आर यूज टू कलेक्ट द इंफॉर्मेशन फ्रॉम द यूज़र साइड एंड वट एवर द इंफॉर्मेशन यू आर एंटरिंग दीज इंफॉर्मेशंस आर एंटर्ड विद द हेल्प ऑफ द इनपुट एलिमेंट एंड सम ऑफ द टाइप्स ऑफ इनपुट एलिमेंट्स आर गिवन हेयर टेक्स्ट बॉक्स चेक बॉक्स रेडियो बटन पासवर्ड बॉक्स एक्सेप्ट दीज सम कंट्रोल्स विच आर डिफाइंड हेयर दैट आर बटन्स ड्रॉप डाउन कॉम्बो दीज आल वी विल डिस्कस वन बाय वन. फर्स्टली बिफोर टेलिंग यू अबाउट दीज आई वुड लाइक टू टेल यू दैट दीज एलिमेंट्स आर created with the help of the input tag. And input tag is having some attributes. Attributes I am showing you. First attribute is type attribute. The type attribute is used to define which kind of the input element you want to make. Means you want to make the checkbox, text box, radio button, whatever it is. And after that, the name attribute of the input element, input tag. Name attribute is used to give the name to the input element. Whatever the input element you are making, for example, text box, radio button, every input element should have a name, and that name is given by using the name attribute of the input tag. Next one, value attribute. If you want to give some value, by default value, to the input element, that value can be given by using the value attribute. Size attribute. Size attribute is used to give the size of that input element. These will be cleared when we will use these attribute in the example. In the next example I am showing you, don't worry. Max length. This attribute is used to give the maximum length of the input element. So these attributes are going to be cleared in the next one example. In the next example we are going to make a text box, adding a text box. So have a look here in the form. This is a form. In this form, name, after that one text box is given, father name, one text box is given, and you have to give the name here and father name in the text box. So how it is created, let us see on the program. Have a look, title is given using the form element. After that, body BG color is given can, and after that form tag is started. I told you that if you want to make the form, you have to start the form tag and form opening and form closing. After form tag, here it is given name. You can see name is printed as it is, name. After the name, one text box is going to be appear. It is appeared by using the input tag, and in the input tag, let us see its attribute. I defined you earlier. First attribute is type attribute for defining which type of the input element you want to make. We want to make the text box, then we have to give the attribute type attribute, and its value is text. Text value is used to give the text box in the form. Next one attribute, name attribute. This attribute is used to give the name to the input element. Means we are giving the name to the text box. First text box we are giving the name, and its name is
फर्स्ट नेम, साइज एट्रीब्यूट, साइज इक्वल 30, इट्स साइज ऑफ टेक्स्ट बॉक्स इज 30 एंड मैक्स लेंथ इक्वल 10, मीन्स द टेक्स्ट बॉक्स साइज इज 30 बट वी कैन गिव वैल्यूज इन दिस टेक्स्ट बॉक्स दैट इज द मैक्सिमम लेंथ ऑफ द 10 करेक्टर. एंड वन मोर एट्रीब्यूट इज हेयर वैल्यू एट्रीब्यूट एंड हेयर इट इज शोन नल मीन्स ब्लैंक मीन्स वेन दिस टेक्स्ट बॉक्स विल बी क्रिएटेड इनसाइड दिस टेक्स्ट बॉक्स नथिंग विल बी रिटन मीन्स इट्स वैल्यू इज ब्लैंक एंड इफ यू वॉन्ट टू गिव सम वैल्यू इन दिस टेक्स्ट बॉक्स बाई डिफॉल्ट वैल्यू फॉर एग्जाम्पल समटाइम्स वी आर लुकिंग दैट इन द टेक्स्ट बॉक्स इट इज़ रिटन एंटर यूर नेम हेयर एंड यू हैव टू गिव यूर नेम इन साइड दैट टेक्स्ट बॉक्स बाई कटिंग एंटर यूर नेम हेयर यू आर गोइंग टू कट दैट एंड यू आर एंटरिंग यूर नेम सो हाउ दैट इज अपीयर्ड एंटर यूर नेम हेयर बिकॉज ऑफ इन द वैल्यू यू हैव टू गिव एंटर यूर नेम हेयर इन द वैल्यू एट्रीब्यूट यू आर डिफाइनिंग एंटर यूर नेम हेयर इट विल बी डिस्प्लेड इन द टेक्स्ट बॉक्स एंटर यूर नेम हेयर आफ्टर दैट टू टाइम्स ब्रेक इज यूज सो यू कैन सी इन द फॉर्म टू लाइन स्पेस इज गिवन आफ्टर दैट फादर नेम इट इज प्रिंटेड एज इट इज फादर नेम इनपुट टाइप इक्वल द सेम थिंग इज गोइंग ऑन which we used in the first line. After that form is closed, body is closed and HTML is closed. So here whatever I told you in the program, the same thing is written here, whatever I told you in the program. So dear students, now I am defining in the Hindi. Dear students, पिछली बार जो हमने किया उसके अंदर आपको फॉर्म्स के बारे में बताया था और ये बताया गया था कि फॉर्म्स का प्रयोग आपसे इनपुट कलेक्ट करने के लिए किया जाता है और जो इनपुट आप देते हैं वो इनपुट आप जिस के द्वारा देते हैं वो कहलाते हैं इनपुट एलिमेंट. जैसे कि आप टेक्स्ट बॉक्स के द्वारा इनपुट दे सकते हैं, चेक बॉक्स के द्वारा, रेडियो बटन के द्वारा और पासवर्ड बॉक्स के भी द्वारा. इसके अलावा कुछ और है आपके इनपुट एलिमेंट जैसे कि बटन्स, ड्रॉप डाउन, तो ये सब जब हम यूज़ करेंगे तो आपको वन बाय वन क्लियर हो जाएंगे. और ये जितने भी इनपुट एलिमेंट है ये सब इनपुट टैग के द्वारा बनते हैं और इनपुट टैग के अंदर आप कुछ एट्रीब्यूट यूज़ करेंगे. जैसे कि सबसे पहला आपका एट्रीब्यूट है टाइप एट्रीब्यूट. टाइप एट्रीब्यूट से आप ये बताते हैं कि आप किस प्रकार का इनपुट एलिमेंट बनाना चाहते हैं. क्या आप टेक्स्ट बॉक्स बनाना चाहते हैं, चेक बॉक्स बनाना चाहते हैं, रेडियो बटन बनाना चाहते हैं, तो आप टाइप से वो बता सकते हैं. जैसे कि अगर आप टेक्स्ट बॉक्स बनाना चाहते हैं तो आप इनपुट टैग के अंदर टाइप एट्रीब्यूट यूज़ करेंगे और टाइप के आगे लिखेंगे टेक्स्ट, तो टेक्स्ट बॉक्स बन जाएगा. और जो भी आप इनपुट एलिमेंट बनाना चाहते हैं उसका हमें एक नाम भी देना होता है, तो वो जो नाम आप देते हैं नेम एट्रीब्यूट के द्वारा देते हैं. और अगर आप उस इनपुट एलिमेंट में कोई वैल्यू भी रखना चाहते हैं तो वैल्यू एट्रीब्यूट से दे सकते हैं. साइज़ और मैक्स लेंथ, साइज़ एट्रीब्यूट का प्रयोग साइज़ देने के लिए, इनपुट एलिमेंट का साइज़ देने के लिए, और मैक्स लेंथ का उस इनपुट एलिमेंट की मैक्सिमम लेंथ कितनी हो. तो ये सब हम नेक्स्ट प्रोग्राम में यूज़ करने जा रहे हैं, उसको देखकर आपको ये सब एट्रीब्यूट अच्छे ढंग से क्लियर हो जाएंगे. ये एक प्रोग्राम दिया हुआ है, आप इसे देखेंगे. इस प्रोग्राम को राइट करने पे ये फॉर्म बन जाएगा जो कि आप देख रहे हैं. इस फॉर्म में दो टेक्स्ट बॉक्स दिखाई दे रहे हैं, नेम उसके आगे एक टेक्स्ट बॉक्स, फादर नेम उसके आगे एक टेक्स्ट बॉक्स. तो ये दो टेक्स्ट बॉक्स बने कैसे ये आपको दिखा रहे हैं प्रोग्राम के द्वारा.
बॉडी टैग, बॉडी के बाद फॉर्म टैग स्टार्ट हो रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया, फॉर्म बनाने के लिए फॉर्म टैग का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद इनपुट एलिमेंट बनाने के लिए इनपुट टैग का प्रयोग किया जाता है। तो फॉर्म टैग, फॉर्म के बाद लिखा हुआ है नेम, और देखेंगे आप फॉर्म के अंदर आगे नेम ऐसे कैसे लिखा हुआ आ गया है। और उसके बाद इनपुट टैग, इनपुट टैग के अंदर टाइप एट्रीब्यूट, मैंने आपको बताया टाइप एट्रीब्यूट का प्रयोग, किस तरह का इनपुट एलिमेंट आप बनाना चाहते हैं वो आप टाइप के आगे डिफाइन करते हैं। तो हमने टाइप के आगे टेक्स्ट लिखा है तो टेक्स्ट बॉक्स बन जाएगा, जैसा कि आप देख रहे हैं कि नेम के आगे टेक्स्ट बॉक्स बना हुआ आ रहा है। और उस टेक्स्ट बॉक्स का हमें एक नाम भी रखना है, तो उस टेक्स्ट बॉक्स का नाम रखा गया फर्स्ट नेम। उसके बाद उसका साइज़, टेक्स्ट बॉक्स का साइज़ कितना हो, तो टेक्स्ट बॉक्स का साइज़ 30 करेक्टर तक है। तो टेक्स्ट बॉक्स का साइज़ 30 करेक्टर है, लेकिन उसके अंदर जब आप वैल्यू देंगे वो आप मैक्सिमम 10 करेक्टर तक दे सकते हैं। और एक उसका एट्रीब्यूट है वैल्यू एट्रीब्यूट। ये वैल्यू एट्रीब्यूट जो है, अगर आप चाहते हैं कि इस टेक्स्ट बॉक्स में बाय डिफ़ॉल्ट कुछ लिखा हुआ है, तो आप वो वैल्यू के आगे वो वैल्यू दे सकते हैं। और अगर आप यहाँ पर जैसा हमारे एग्जांपल में है, इन्वर्टेड कॉमा दो टाइम यूज़ किया गया है, मीन्स वैल्यू कुछ भी नहीं दी गई है, तो टेक्स्ट बॉक्स खाली प्रिंट हो रहा है। आप देख सकते हैं टेक्स्ट बॉक्स हमारा खाली आ रहा है। उसके बाद दो बार ब्रेक टैग यूज़ किया गया है, तो आप देख रहे हैं नेम और फादर नेम के अंदर दो लाइंस का स्पेस आ रहा है, वो दो बार br टैग यूज़ करने पर आया। तो पहले इनपुट टैग से हमने नेम और उसके आगे टेक्स्ट बॉक्स बनाया, उसी तरह से दूसरे इनपुट टैग से आप देख सकते हैं सेम वही यूज़ किया गया मेथड, और एक और टेक्स्ट बॉक्स बन गया। उसके बाद फॉर्म टैग क्लोज हो गया, बॉडी क्लोज हो गया, और HTML क्लोज हो गया। सो डियर स्टूडेंट्स, इफ़ यू फेस एनी काइंड ऑफ द प्रॉब्लम, यू कैन डिस्कस विद मी और व्हाट्सएप मी। थैंक यू।